ये देखिए हमारे देश में कितनी तबाही मची हुई है। और पता है ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि भगवान हम इंसानों को ये याद दिलाते हैं कि हमारे ऊपर भी कोई है। हम ये चीज़ भूल जाते हैं। हमने जंगल तबाह कर दिए, हमने बहुत सारे पशु पक्षियों के घर छीन लिए, बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स खड़ी कर दी, बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज बना दी, और ये करने में हमें सालों लग गए। और इन सबको तबाह करने में भगवान को सिर्फ 1 मिनट लगता है। इसलिए ये मत भूलिए कि हमारे ऊपर भी कोई बैठा है, क्योंकि भगवान को कुदरत का संतुलन बनाए रखने के लिए कुछ ना कुछ तो करना होगा ना। इसलिए प्रकृति के साथ ज़्यादा छेड़खानी